जल्दी करो 5 सेकंड बचा हुआ। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? ना तो यहाँ पे ओके उल्टा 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 मेरा एक उल्टा कौन की हो मतलब पर्यायवाची हो रे सुद्धा हुए के बाद ना पर्यायवाची मतलब मिलता जुलता नाम है बेवड़ा की मिलता जुलता नाम है। दूसरा नाम बेवड़ा मेरा कितना पियक्का और दूसरा नाम बस बोले बेवड़ा गांव में हां ओकरा तरकीबा अरे वो नहीं होले यार वही टाइप के बोली ना गजेरी और गजेरी के बाद गजेरी के बाद गजेरी के बगल में जे मिलता जुलता लास्ट में सेम हो गया जेडी लास्ट में डी। तो आज हम करने वाले हैं 4 देश चैंपियन कॉम्पिटिशन। हमारे साथ 2 बंदा जुड़ चुके हैं, एक ये रहे और एक यस गाइस आई एम हियर आई इज हियर। ये आज का चैलेंज मतलब इस चैलेंज का मैं Mute आपको हो बता जाता देता है। हूँ पहले। ये रहे कुछ चीज़ों का नाम और अब करना क्या आई थिंक आप समझ गए होंगे। तो चले गेम को स्टार्ट करते बिना किसी देरी के। तो हम 5 मिनट में जब लावेला यहाँ पे इन दोनों को मैंने रूल समझा दिया है और ये रहे कुछ उन चीज़ों का नाम। आई थिंक आपको दिख गया होगा इसमें। यार तू कहाँ दिखाते हैं? है हमने नहीं देखा वो इनको दिखाते हैं देन ये एक्टिंग करेंगे और इनको गेस करना है कि मतलब वो कौन सा चीज़ है। तो पहला इनको मतलब मैं समझा देता हूँ। केस इसको पीछे करते हैं दिखा यस अब कैमरा में आपको दिखाता हूँ कौन सा चीज़ है वो दिखा हाँ दिख गया दिख गया। तो इनको मैं दिखा देता हूँ। यस ठीक है इसे एक्शन करेंगे। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? गोरिल्ला अरे आप ठीक है गलत रॉन्ग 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 आंसर है गाइस इतना टाइम मिलेगा 10 सेकंड 1 का। पॉइंट ओनली 10 सेकंड का सेट कर दिया है। 15 सेकंड का गैस कर देते हैं और 15 सेकंड के अंदर इसको गेस करना है और ये एक्टिंग करेंगे 15 सेकंड के लिए। ठीक है स्टार्ट करते हैं। हाँ एक्टिंग बंद कर चेंज कर चेंज कर लिए। अरे को सही नहीं ये रहा ठीक है और गाइस ये रहा। अरे भोसड़ी वाला दिख रहा है। अरे हम नहीं देख रहे हैं दोस्त दिखे गाइस। हाँ तो अब एक्टिंग करेंगे ये आज की देख सो लिए के या होंगे उठ के और जैसा आपका इच्छा। जैसे One. हम गाइस उठ के कर रहे हैं टाइमर स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट ओनली 15 सेकंड। ये कौन सा है हम समझे से मारी का कर रहा है ढंग से एक्टिंग करी ना रे। टाइम गाइस ओवर। अब नेक्स्ट चलिए आप बताइए स्नेक। अरे वाह तो सूत के कोड़े करना नहीं गलत बात देखी ये गलत हो गया बात तो गाइस देख रहे हैं हम ऐसे ऐसे किए हैं साले हम दूर भाग रहे नहीं सब पास आ रहे दो तो गलत बात है तो सब सूत के तरह कोड़े करा रहे सो के नहीं कर सकते हैं गाइस ये दूर रह चोर है गाइस अब नेक्स्ट घास है लेकिन नहीं कर सकते हैं ये बौना लोग जो है ये इसको समझ में नहीं आता है लेकिन हम क्या ही कर सकते गाइस अब नेक्स्ट चीज का बारी है। तो नेक्स्ट जहाँ गाइस आई एम एन एक्टर ये रहा गाइस डू यू नो दिस मैन एंड इसको आपको ऐसे दिख गया होगा। नहीं दिखा दिख गया। हाँ चलिए दिख गया तो आइए इधर आइए हम वहाँ पे गाइस नाम नीचे में डाल दूंगा। आई एम एक्टर बॉय ये या अच्छा जेना देखी सुन जेना करते हो नहीं से करवाए हाँ, ठीक है ठीक। हां तब समझ में ना दोस्त हल्ला नहीं करना है आवाज पहाड़ हो गया है ये क्या सीधा चलिए आप बताइए फिर से करी तो दोस्त गाइस अब करते टाइमर स्टार्ट। बम दूसरा इसी का और पर्यायवाची मतलब इसी के टाइप का है बस थोड़ा सा दिमाग लगाइए आंसर देसी में क्या बोलते हैं इसको? पटाखा या चलिए टाइम करेंगे। मन के फटा तो गाइस अब नेक्स्ट भाग ना चला कौन बात इसको एक्टिंग करने हम जा
उसके बाद है बहुत ठंडे बाद। गाइस नेक्स्ट मेरा ये रहा। हाँ तो दिखा। guys, हमको दिखाइए। आई एम एक्टर बॉय। दिख गया? हाँ दिख गया। गाइस अब इनको दिखाते हैं। या भाई साहब ये वाला जो है ना काफी खतरनाक है भाई। तो गाइस बताइए एक्शन। एक्टर बता रही छक्का जगती कर रहा गाइस ये तो बेइज्जती हो गया। बहुत राइट आंसर अरे राइट। तू तो पूरा एक्टिंग कर दो जे तो राइट बोलते आंसर मिल गया। अब करते हैं नेक्स्ट। तो नेक्स्ट मेरा गाइस ये भी मतलब मिलता जुलता है लेकिन ये थोड़ा सा अच्छा से एक्टिंग करना। अरे तो सेम है। दिखा एक का देखिए नाम guys। अलग कर दे बंग अलग कर देंगे। या बोल आई जॉम्बी गलती गलती चुड़ैल गलती। ऐसे करने में क्या चीज का होता है वो सांप गलती। उसी से मिलता Time जुलता up। शब्द है। टाइम अप। नागिन। नागिन। अब गाइस ये भी कुछ ज्यादा ही खतरनाक है। दिख गया होगा आपको आई थिंक। दिख गया? अब इनको दिखाते हैं। याहू। इधर आप फ्रेंड से बाहर आ तो गए। आप बताइए ये किस चीज का। फिर से करो एक नहीं समझ आया होगा। उमा चल के उमा भाग गई करो जल्दी करो। गोरिल्ला नहीं तो कौन है ये गोरिल्ला ना ऐसे ऐसे तो आप बताइए गाइस ये किस चीज का है। ऐसे ऐसे ऐसे। हाँ, हाँ चल। हाथ। हाँ चलिए सही। नेक्स्ट मेरा ये रहा और ये गाइस काफी खतरनाक है भाई साहब। ये देखिए पहले आप दिख गया आपको? आई थिंक दिख गया होगा आपको। भाई इनको दिखाते हैं। आहा। समझ में आ जाए भेजा में हाय हेलो। किन्ना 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 रे ना एक आप भूतला रे गलती। गलती है गाइस। एक और मजेदार और काफी खतरनाक है और ये वाला एक्टिंग करने में गाइस बताइए काफी ना। मजा आएगा क्योंकि ऐसे ही नॉर्मली करते रहते हैं घर पे भाई। अरे मैं देख रहा लिया भाई सब ये देखो पहले आप ये देखो दिख गया होगा? मैं जानता हूँ। हाँ। इसमें भाई काफी मजा आएगा लेकिन रुको जरा सबर करो। इधर कैमरा लेके आना जल्दी करो 5 सेकंड बचा हुआ है। बता आंसर बताइए हाँ ना तो बेवड़ा। लेने यहाँ पे हाँ बेवड़ा ओके उल्टा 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 मेरा एक उल्टा कौन की होए मतलब पर्यायवाची हो रहे सुद्धा हुए के बाद ना पर्यायवाची। उल्टा नहीं मतलब मिलता जुलता नाम है बेवड़ा ये मिलता जुलता नाम। दूसरा नाम है बेवड़ा का बेवड़ा की दूसरा पियक्का और दूसरा नाम बस बोला बेवड़ा। गांव में हाँ ओकरा तरकीबा अरे वो नहीं होले। यार यार वही टक बोली ना गजेरी और ओए गजेरी के बाद गजरी टक गजेरी के बाद गजेरी के बाद गजेरी के बगल में जो मिलता जुलता। लास्ट में सेम हो गया जेडी हाँ। लास्ट में डी गजेडी 9 से चालू है। 9 से चालू है 9 से 9 से नसेरी नसेरी सही है, सही है। इसका मैं पॉइंट नहीं दूंगा क्योंकि काफी टाइम लगा दिया काफी टाइम लगा दिए तो गाइस एक्टिंग कैसा था बताइए। आप लोग बताइए। अब एक और लास्ट इसमें अब हमको जाना है बताइए। आई गरीब आदमी पे ये लोग 10 मिनट खा रहे हैं। तो गाइस ये लास्ट है लास्ट है भूसी वाला। ये वाला तो गाइस ये वाला इसको मैं सुना क्योंकि इनको भी पता नहीं है क्या है तो भाई इनको मैं पहले बता देता हूँ। ये है ये टूट में दिक्कत है ये तो मोबाइल डाला है सब चीज डाला है।
हाँ? जाओ का तू दिखाइए दे लिए बुढ़ी तो का नहीं रहो दिखा रही हाँ? इधर गाय उगराट से पूछेंगे रहो गाइस अब नेक्स्ट मेरा ये रहा, इसको समझा अभी मजा आएगा ना भिड़ो। हाँ चलिए गाइस, ये भी अच्छा है गाइस। तो गाइस हम रियल में करेंगे ये, या तो है ये अथी वाला, लेकिन हम रियल में करेंगे तो आप साइड हो जाइए वहाँ। हट साला, हम कैमरा हुआ नहीं यहाँ पे रियल कर रहा है। रियल में करेगा रियल में कहोगे तो गाइस आइए आपको रियल में करके दिखाते हैं। ये आपको वीडियो कैसा लगा, और ये कुछ ज़्यादा ही ओवर एक्टिंग कर दिए थे तो कलुआ देखिए वाह क्या लड़का है, वेरी हैंडसम बॉय। हम दिखाना हाँ ठीक है आप लोग कमेंट कीजिए वीडियो कैसा लगा, और आई होप आपको अच्छा लगा वीडियो, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाइक कर दीजिए ताकि आपको ऐसे एंटरटेनमेंट वीडियो मिलता रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद। जय